प्रोजेक्टर। आप देख सकते हैं प्रोजेक्टर के फीचर्स लिखे हैं इसमें कुछ 16.7 ml एकदम। और अब खोलते हैं, शुरू करते हैं इसके अंदर। ये देखिए निकलेगा बाहर। ये रहा ये डब्बा खाली। और ये देखिए पैकिंग फर्स्ट। इसमें जैसे आप देख सकते हैं ये चश्मा है। इस चश्मा में कलर लगा के देख सकते हैं 3D चश्मा है। नंबर 2 ये जो केबल चलाने के लिए, ये आपका एडाप्टर केबल, ये आपका रिमोट कंट्रोल विदाउट बैटरी, ये आपका वारंटी कार्ड, फ्री गिफ्ट वाउचर। प्लीज गिव अस 5-star फीडबैक एंड गेट फ्री गिफ्ट वाउचर। कॉल अस डीलरशिप योर सिटी फॉर सपोर्ट फीडबैक। चल रहा है। और आप देख सकते हैं ये आपका प्रोजेक्टर में आपको ये देखिए ये प्रोजेक्टर है प्ले का। ये प्ले लिखा है इस पे। और ये इसका कवर है, लेंस कवर। इसको आप अंदर बाहर जो भी कर सकते हैं, जितना बाहर जूम इन और जूम आउट के लिए है। ये क्लियरिटी बटन है, आपका क्लियरिटी बटन उसके अनुसार से कर सकते हैं इसको। ये अप डाउन के लिए है, अप करने के लिए, डाउन करने के लिए, साइड करने के लिए। ये ऑन ऑफ स्विच है। और ये आपका जो कंप्यूटर केबल लगाते हैं उसका USB केबल फर्स्ट, USB केबल सेकंड, SD कार्ड, ये SD कार्ड के लिए है। HDMI, ये AV, ये HDMI के लिए है। ये HDMI, ये AV। और ये आपका स्पीकर उसके लिए, हेडफोन्स के लिए। बाकी आप सामने देख सकते हैं ये आपके स्टैंड के लिए है। कितना आप ऊँच अप करना डाउन करना उसके अनुसार कर सकते हैं, इसमें लगा हुआ है। आगे से जितना उठाना चाहें तो उठा सकते हैं इसको, उसी के अनुसार है। ठीक है जी, ये अपने पास आया हुआ है। और जैसा कि आप देख रहे हैं हम सेटअप कर रहे हैं इसका। और ऑन किया जाए। अंधेरा होना चाहिए। और जैसे इसकी क्लियरिटी आप देख सकते हैं, वाल थोड़ा वाइट नहीं है। कैसा है कि लाइट ऑफ कर दो। हाँ क्लियरिटी देखो, अच्छा क्लियरिटी में भी ठीक है। अच्छा एक मिनट, क्लियरिटी बढ़िया है। YouTube का फंक्शन भी है। क्लियरिटी अच्छी है, बेटर क्लियरिटी है। आपको घुटना हटाओ जी, नहीं तो पार हो जाएगी। कहाँ हो जाएगी? तो देख सकते हैं पिक्चर जो देखनी है आपको तो दीवार पे ही। हाँ और क्या दीवार पे दिखा देख पिक्चर आपको। ये बढ़िया है ना, क्लियरिटी अच्छी है।